Okay, so in this chapter we have four sections. One was the entrepreneurship that we have discussed, meaning of entrepreneurship, process of entrepreneurship development. Then we have discussed about the Startup India scheme of Government of India. Now today, the third component is the intellectual property rights. Na? Third component in this chapter are the intellectual property rights. Okay, so what is the intellectual property? What is the meaning of intellectual property? Intellectual property is a category of property that includes intangible creations of the human intellect. Hai na? Intellectual property includes intangible creations of human intellect. Are you understanding? Intellectual property is a property which includes intangible creations. Some creations, some assets are being created which are intangible by using the intellect, no, brain, intellect, intellectual abilities. So that is called as intellectual property, like a formula, design, no, composition of songs. That is the intellectual property. Are you understanding? Sai Ram, Sai Ram, am I audible? Yes, So sir. two most important thing about the intellectual property are, number one, it is intangible in nature. Na? Intellectual properties are basically intangible in nature. And second, they involve use of intellect, human intellect. Na? So intellectual properties are intangible in nature and they involve use of human intellect. They need high level of intellectual knowledge or wisdom to be developed. Okay, so these properties are called intellectual properties. And intellectual property rights means that when we develop some intellectual property and we get it registered, na, under Trademarks Act or Copyrights Act, then we get exclusive right to use that particular asset or property. That becomes intellectual property rights. Are you understanding, Yes, Sai sir. Ram? So intellectual properties are intangible creations by human intellect, na, using the human intellect. So if we create some intellectual property and we want that we should have exclusive right over this property, or others should not copy our property or our designs or formulas, then we get it registered under the Copyrights Act or Patents Act. So we get patent or we get copyright for it, then it becomes our exclusive right to use it. Then it is called as intellectual property rights. Okay, Sai Ram? Yes, sir. Okay, so in this chapter, now we will discuss what is intellectual property system. Intellectual properties are divided into two parts, है ना? इसको दो पार्ट में बांट सकते हैं. टाइप्स ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी हम ऐसे लिख सकते हो, टाइप्स ऑफ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी. सो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज आर क्लासिफाइड इनटू टू पार्ट्स. नंबर वन इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी और दूसरा होता है कॉपीराइट. इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी एंड कॉपीराइट, है ना? फर्स्ट वन इज इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी. इसमें क्या आता है? इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी में आता है इन्वेंशंस, है ना, पेटेंट्स, ट्रेडमार्क, इंडस्ट्रियल डिजाइन, है ना, ये इसका पार्ट है इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी का. कॉपीराइट में आता है लिटरेरी एंड आर्टिस्टिक वर्क. ओके, तो लिटरेरी वर्क है आपका, कोई कंपोजिशन किया आपने, बुक लिखी कोई, है ना, कोई सॉन्ग कंपोज किया, तो वो कॉपीराइट में आएगा हमारा. और उसके अलावा जो आपने कोई ट्रेडमार्क बनाया, कोई फॉर्मूला बनाया, कोई डिजाइन बनाया, है ना, ड्रेस डिजाइनर डिजाइन बनाते हैं, इंटीरियर डिजाइनर्स होते हैं वो डिजाइन बनाते हैं अपना, इंडस्ट्रियल डिजाइन बनाते हैं किसी मशीन का डिजाइन, तो दैट इज द इंडस्ट्रियल
प्रॉपर्टी राइट्स है ना. सो कॉपीराइट दिस आईपी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इज क्लासिफाइड इन टू पार्ट्स, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज और इंडस्ट्रियल प्रॉपर्टी एंड कॉपीराइट्स. ठीक है. नाउ आईपी सिस्टम इज एन असेट फॉर इनोवेटिव एंटरप्रेन्योरशिप. If you are a innovative person and you can develop intellectual properties, you can develop new designs, new methods, you can create something that is beneficial. So what it writes, intellectual property right is very important and beneficial for innovative entrepreneur in the following way. So advantages of intellectual property rights. First one, innovative potential get market value. है ना. सो यू कैन राइट इट्स मार्केट वैल्यू. इफ यू डिजाइन समथिंग, इफ यू मेक समथिंग न्यू विच अदर्स आर नॉट एबल टू मेक, है ना, यू डेवलप सम फॉर्मूला, यू डेवलप सम डिजाइन, देन यू कैन गेट मार्केट फॉर इट. यू कैन रन द बिजनेस बेस्ड ऑन दैट फॉर्मूला और दैट बिजनेस. अभी अभी देखो कोरोना वैक्सीन का लोगों ने बनाया ना, कोरोना वैक्सीन सम कंपनीज हैव डिस्कवर्ड द फॉर्मूला और मेडिसिन फॉर कोरोना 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 वायरस वैक्सीन दे हैव मेड. So this will get commercial value. So if you make something new, that gives you market, that gives you commercial value. So then you can run a business. Second, it is very easy to enter in a market if you can develop something new. So intellectual property rights help you in entering a competitive market. Otherwise, it will be very difficult to enter in a competitive market for a new person. So if you are a beginner, but you can innovate something, you can develop something new, you can develop some intellectual property. So with the help of that intellectual property, you can easily enter in a competitive market. That will help you. Okay. Third, ek isne data diya hai ki 25% patents are taken by new and upcoming entrepreneurs. Ye to ek data hai, iska importance ki baat nahi kar sakte. To kitna bada ye part hai कि जो न्यू एंटरप्रेनर्स होते हैं वो 25% पेटेंट वो लेते हैं. मतलब वो जब भी आते हैं बिजनेस में, दे कम विद सम न्यू आइडिया एंड दे कैप्चर द मार्केट. हाँ, आपके लिए सबसे बड़ा फायदा ये कि इट गिव्स यू प्रॉपर्टी, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट. इट इज योर इंटेंजिबल असेट. इफ यू डेवलप सम इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी दैट इज योर इंटेंजिबल असेट, यू विल गेट द राइट टू यूज इट और आप उसको किसी को कॉन्ट्रैक्ट पे दे सकते हैं ना, एंड यू कैन अर्न रॉयल्टी. तो दो आपके पास ऑप्शन होते हैं. यू कैन यूज योर ओन इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, या तो आप खुद यूज कर सकते हैं, और यू कैन गिव दिस राइट टू समवन एल्स टू यूज एंड इन रिटर्न यू विल गेट द रॉयल्टी. तो आप किसी और को दे सकते हैं. जैसे किसी बुक राइटर ने बुक लिखी है तो वो खुद नहीं छापता, उसने किसी पब्लिकेशन हाउस को दे दिया राइट टू पब्लिश, उसके बदले उसको रॉयल्टी मिलेगी. जब तक वो बुक छपेगी तब तक उसको रॉयल्टी मिलती रहेगी. सो इफ यू हैव डेवलप ए फॉर्मूला or design and you don't want to use it as a businessman, you can give this formula, make an agreement with some industry house, they will use your formula and you will get the royalty or fees for that formula. IPR given edge over your competitors, that definitely if you have some intellectual property rights, something innovative, something new, then you can get advantage as compared to your competitors. Suppose a company is selling the car, so many companies are selling the car. So any company, car making company, comes with a unique design, with different features, new features. That gets the advantage in the market because customers are attracted because of the new design. So that is the advantage of intellectual property, that you can defeat your competitors by innovating your products, by developing new designs, and you can get the lead in the market. Okay. सो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी में क्या था, कॉपीराइट्स आते हैं एक तो आपके. कॉपीराइट समझ में आता है आपको साईराम? डू यू अंडरस्टैंड कॉपीराइट? यस सर. इंटेंजिबल है सर. नहीं, ये सारे इंटेंजिबल है. इंटेंजिबल तो सारे, कॉपीराइट में तो राइट टू कॉपी. सो कॉपीराइट्स इसमें क्या होता है, अगर आपने उसको रजिस्टर्ड कराया है तो इसमें दिया है क्रिएट डेरिवेटिव वर्क्स ना. इसमें जैसे आपने कोई बुक लिखी, नॉवेल लिखा कोई, ठीक है, कोई सॉन्ग लिखा, स्टोरी लिखी,
उसका आपका रजिस्ट्रेशन है कॉपीराइट में, तो अदर्स कैन नॉट यूज। अगर आपने रजिस्ट्रेशन करा लिया जो कॉपीराइट, दिस इज माय कॉपीराइट, हमने कोई बुक लिखी अपनी कुछ बुक बनाई तो हमने उसका रजिस्ट्रेशन करा लिया कॉपीराइट में, तो देन आई ओनली कैन यूज दैट कॉपी, अदर्स कैन नॉट कॉपी दैट। तो फिर क्या होगा, या तो मैं खुद उसकी कॉपी बना के बेच सकता हूँ, अदर्स कैन नॉट सेल माई स्क्रिप्ट, और आई कैन मेक एन एग्रीमेंट विद सम पब्लिकेशन हाउस। जैसे आपने देखा होगा जितनी कंपनी की बुक्स आप देखते हैं, टी एस अग्रवाल की जो बुक है ना आपकी, उसको पब्लिशर कौन है उसका, सुल्तान चंद है, देखा ना आप लिखा सुल्तान चंद, तो सुल्तान चंद कौन है, सुल्तान चंद ने बुक नहीं लिखी है, बुक किसने लिखी है, टी एस अग्रवाल ने लिखी है, तो उसका राइटर है टी एस अग्रवाल, बट टी एस अग्रवाल हैज सोल्ड द कॉपीराइट टू दिस सुल्तान चंद एंड सन्स, है ना, तो सुल्तान चंद ने राइट खरीद लिया उसका कॉपी करने का, उसके बदले टी एस अग्रवाल को रॉयल्टी मिलेगी, सुल्तान चंद उसका जो कॉपी थी स्क्रिप्ट थी उसको पब्लिश कर सकता है, प्रिंट कर सकता है, बेच सकता है, तो एग्रीमेंट हो गया, और उसके बदले टी एस अग्रवाल को क्या मिलेगा, रॉयल्टी। ऐसे ही आप देखते हैं कोई सॉन्ग आया किसी मूवी में, किसी जो क्या बोलते हैं लिरिक्स राइटर है ना, वो गाना लिखता है अपना, उसका भी कॉपीराइट होता है। तो देखा होगा आपने जो सॉन्ग्स होते हैं उनकी भी कंपनी होती है कि ये वाला सॉन्ग जो एचएमपी कंपनी की कैसेट में मिलेगा, ये वाला टी सीरीज में मिलेगा, व्हाई इट इज सो, बिकॉज उस कंपनी ने उस गाने का कॉपीराइट खरीदा हुआ है, सो दैट कंपनी ओनली कैन कमर्शियली सेल दैट सॉन्ग, है ना, दैट इज अंडर द कॉपीराइट एक्ट। जितना टेक्स्ट है कंपोजिशन है देखा अंडर द कॉपीराइट एक्ट, ठीक है, समझ में आया क्या आपको, वो कॉपीराइट में आता है हमारा। साई राम सर, आपने देखा भी हो कहीं वार्निंग लिखी रहती है दिस टेक्स्ट इज प्रोटेक्टेड अंडर कॉपीराइट एक्ट, उसका आप कमर्शियल यूज नहीं कर सकते, है ना, बेच नहीं सकते उसको, ट्रेड नहीं कर सकते उसमें। दूसरा होता पेटेंट्स है, पेटेंट्स किस किस के लिए होता है, पेटेंट प्रोटेक्ट प्रोसेस कोई आपने डेवलप किया, मेथड कोई डेवलप किया, इन्वेंशन कोई आपका, है ना, कोई फॉर्मूला है, कोई डिजाइन है, उसके लिए आप पेटेंट रजिस्ट्रेशन कराएंगे, दैट विल बी रजिस्टर्ड एज पेटेंट। पेटेंट मीन्स योर एक्सक्लूसिव राइट टू यूज दैट डिजाइन और दैट फॉर्मूला और दैट मेथड और दैट प्रोसेस, ओके, सो दैट इज रजिस्टर्ड एज पेटेंट राइट्स, सो यू हैव गॉट द पेटेंट राइट्स, सो सेम प्रोसेस, या तो आप खुद उसका यूज करो या आपने अगर किसी और को एग्रीमेंट किया तो वो यूज कर सकता है उसको, देन यू विल गेट द रॉयल्टी फॉर यूजिंग दैट, ठीक है, सो दैट इज योर एक्सक्लूसिव राइट टू यूज दैट, ठीक है। और उसके बाद ट्रेडमार्क है, ट्रेडमार्क समझते हैं, कुछ ना कुछ मार्क होता है, सिंबल को होता है, जिससे आप प्रोडक्ट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, है ना, जैसे नाइकी के शूज पे एक मार्क बना रहता है राइट, जैसा निशान बना होता है, आप आइडेंटिफाई कर लेंगे नाइकी का शू है, या बहुत सारी और चीजें रहती है जिनको आप देख के उसका सिंबल देख के समझ सकते हैं कि कौन सी कंपनी का प्रोडक्ट है, कोई बता सकते हैं क्या आप ऐसा, सही राम? यस सर, ना क्या है जैसे कोई एग्जांपल, सर प्यूमा, पूमा क्या उसका मार्क है, पैंथर बना होता है, पैंथर बना होता है, ठीक है, तो उससे आपको समझ में आता है, ट्रेडमार्क होता है और ब्रांड नेम होता है, ब्रांड नेम भी बहुत फेमस होता है, जैसे आपने दे दिया कि लखानी कंपनी है या आपका बाटा कंपनी है, तो बाटा भी अपने आप में एक ब्रांड नेम है, नो वन एल्स ये भी रजिस्टर्ड है, तो नो वन एल्स कैन सेल द शूज अंडर द ब्रांड नेम ऑफ बाटा, क्योंकि बाटा कंपनी उस नाम से शूज बेच सकती है और कोई नहीं बेच सकता, और कोई बेचेगा तो कॉपीराइट एक्ट में ट्रेडमार्क एक्ट में इलीगल होगा, दैट विल बी स्टॉप बाय द गवर्नमेंट, है ना, तो उसको प्रोटेक्शन मिली हुई है, तो ब्रांड नेम है, ट्रेडमार्क है, ये ट्रेडमार्क एक्ट में आते हैं, दे गिव प्रोटेक्शन टू योर ब्रांड नेम और योर ट्रेडमार्क, जो आपका सिंबल है वो प्रोटेक्टेड है और कोई उसका यूज नहीं कर सकता, यानी आपके ट्रेडमार्क के नाम से या आपके ब्रांड नेम के नाम से कोई भी दूसरा प्रोडक्ट बना के नहीं बेच सकता एज ए डुप्लीकेट प्रोडक्ट, सो दैट प्रोटेक्ट्स योर प्रोडक्ट इन द मार्केट फ्रॉम डुप्लीकेसी, है ना, नो वन एल्स कैन सेल दैट प्रोडक्ट अंडर दैट नेम, ठीक है, तो आपको मार्केट में प्रोटेक्शन मिलती है, नहीं तो एडवर्टाइजमेंट आप कर रहे हैं और आपके नाम से प्रोडक्ट कोई और कंपनी बेच रही है तो बेनिफिट उसको मिल रहा है, सो दैट इज प्रोटेक्टेड बाई द ट्रेडमार्क एक्ट। तो तीन है इसमें, कॉपीराइट, टेक्स्ट जितना होता है हमारा, है ना, स्क्रिप्ट है, टेक्स्ट है, सॉन्ग है, उसके लिए कॉपीराइट होता है, पेटेंट जो होते हैं इंडस्ट्रियल होते हैं मेनली, डिजाइन है, मेथड है, प्रोसेस है, फॉर्मूला है कोई आपने बनाया तो उसके लिए पेटेंट राइट्स होते हैं,
और ट्रेडमार्क जो आपका मेनली आइडेंटिटी ऑफ द प्रोडक्ट होता है, ट्रेडमार्क इज द आइडेंटिटी ऑफ द प्रोडक्ट, प्रोडक्ट्स आर नोन बाय ट्रेडमार्क और ब्रांड नेम, सो दिस ब्रांड नेम और ट्रेडमार्क इज बीइंग प्रोटेक्टेड, सो अदर्स कैन नॉट यूज योर ट्रेडमार्क और ब्रांड नेम, है ना, दैट इज दी ऑल आर द पार्ट ऑफ द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट. तो प्रैक्टिकल फॉर्म जो है उसके, कॉमर्शियल फॉर्म जो है वो तीन है, कॉपीराइट है, पेटेंट है, ट्रेडमार्क है. ये तीनों के तीनों कौन सी असेट है, इंटेंजिबल असेट्स हैं, सही रंग, ऑल दीज थ्री आर इंटेंजिबल असेट्स, ठीक है, तीनों लॉन्ग टर्म असेट्स हैं क्योंकि इन सबका जो रजिस्ट्रेशन होता है 20 ईयर्स के लिए होता है, तो लॉन्ग टर्म असेट्स हैं, इंटेंजिबल असेट्स हैं और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, ऑल थ्री आर द इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज, इज इट क्लियर, सही रंग, यस सर. अब इसका लास्ट टॉपिक हमारा बच्चा है वो है स्मॉल बिजनेस, उसका रोल ऑफ स्मॉल बिजनेस और कुछ जो दो इंस्टीट्यूशन से आपके, एक तो आपका है क्या नाम था उसका, डिस्ट्रिक्ट इंडस्ट्री सेंटर DICS, और एक था हमारा इसका क्या नाम है NSIC, नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रियल कॉरपोरेशन, ठीक है. तो अभी टॉपिक हमारा बचा है इसमें, तो इसमें पहली बात तो इसमें दी है डेफिनेशन, इसका एक एक्ट बनाया 2006 में, उसका नाम है MSMED Act 2006, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस डेवलपमेंट एक्ट, माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस डेवलपमेंट एक्ट, इसको बोलते हैं MSMED Act 2006, सही राम, आर अंडरस्टैंडिंग? यस सर. सो अंडर दिस MSMED एक्ट, ब्रॉड क्लासिफिकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज ऑफ टू टाइप्स, है ना, लार्ज स्केल एंड स्मॉल स्केल, दो तरह की इंडस्ट्री होती है, लार्ज स्केल एंड स्मॉल स्केल. तो लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज आर नॉट अंडर द परव्यू ऑफ दिस एक्ट, इस एक्ट के अंदर में जो इंडस्ट्री आती है वो स्मॉल एंड मीडियम आती है. तो तीन कैटेगरीज बना सकते हैं आप, लार्ज स्मॉल एंड मीडियम, लेकिन इसमें खुद स्मॉल इंडस्ट्री को ही तीन कैटेगरीज बना दी, माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम साइज. अब इसमें पहले क्या किया इसने, ब्रॉड क्लासिफिकेशन किया इंडस्ट्री का दो पार्ट में, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स एंड सर्विस एंटरप्राइजेस, ना सर्विस यूनिट्स, ना तो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स एंड सर्विस यूनिट्स. अब उसका क्लासिफिकेशन किया ऑन द बेसिस ऑफ कैपिटल इन्वेस्टमेंट इन प्लांट एंड मशीनरी, है ना, जो क्लासिफिकेशन किया स्मॉल इंडस्ट्री का वो किया ऑन द बेसिस ऑफ कैपिटल इन्वेस्टमेंट इन प्लांट एंड मशीनरी, मींस दैट इंडस्ट्री विल बी कॉल्ड एज ए माइक्रो यूनिट और स्मॉल स्केल यूनिट और मीडियम साइज यूनिट, इट विल डिपेंड ऑन द इन्वेस्टमेंट इन प्लांट एंड मशीनरी. समझ में आ रहा है क्या आपको, सही राम? यस सर. तो पहला क्लासिफिकेशन है माइक्रो यूनिट्स, अभी चेंज हुआ बताऊंगा नया डाटा क्या है, तो पुराना डाटा बता रहा हूँ आपको. माइक्रो यूनिट में इन्वेस्टमेंट लिमिट है, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में 25 लाख एंड सर्विस यूनिट में 10 लाख, है ना. अगर प्लांट एंड मशीनरी में आपका 25 लाख तक का इन्वेस्टमेंट है मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में, देन यू विल बी कंसीडर्ड एज ए माइक्रो यूनिट. और सर्विस इंडस्ट्री आपकी है उसमें प्लांट एंड मशीनरी में 10 लाख तक का इन्वेस्टमेंट है, तब भी आपका कंसिडरेशन होगा माइक्रो यूनिट, ठीक है. तो पहला क्लासिफिकेशन है माइक्रो यूनिट, उसकी इन्वेस्टमेंट लिमिट है मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के लिए 25 लाख और सर्विस इंडस्ट्री के लिए 10 लाख. दूसरा क्लासिफिकेशन है स्मॉल स्केल यूनिट, स्मॉल यूनिट कहाँ है, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में 5 करोड़ और सर्विस इंडस्ट्री में 2 करोड़. तो अगर 5 करोड़ रुपए तक का इन्वेस्टमेंट आपका है प्लांट एंड मशीनरी में, बाकी इन्वेस्टमेंट अलग होता है, कैपिटल और हो सकती है वर्किंग कैपिटल, लेकिन प्लांट एंड मशीनरी को हम कैलकुलेट करते हैं, तो प्लांट एंड मशीनरी में इन्वेस्टमेंट आपका 5 करोड़ तक का है, दैट विल बी स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट, और 2 करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट है तो सर्विस इंडस्ट्री में, 10 करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट है मैन्युफैक्चरिंग में
और 5 करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट है सर्विस में, तो आप बोलेंगे मीडियम साइज इंडस्ट्री आपकी, 10 करोड़ तक मैन्युफैक्चरिंग में और 5 करोड़ तक का सर्विस, तो क्या क्लासिफिकेशन हो गया? मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में 25 लाख तक माइक्रो यूनिट, 25 लाख से ज्यादा है लेकिन 5 करोड़ तक का तो आपका स्मॉल स्केल यूनिट, और 5 करोड़ से ज्यादा लेकिन 10 करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट है तो आपको बोलेंगे मीडियम साइज यूनिट, और 10 करोड़ से ऊपर अगर आपका इन्वेस्टमेंट है प्लांट एंड मशीनरी में तो फिर लार्ज स्केल यूनिट में चली जाएगी, है ना। सर्विस इंडस्ट्री में है माइक्रो में 10 लाख तक का इन्वेस्टमेंट है, स्मॉल स्केल में 2 करोड़ तक का है और मीडियम में 5 करोड़ तक का है। ये इन्वेस्टमेंट लिमिट है अंडर एमएसएमई एक्ट 2006, से पुराना अमाउंट बताया मैंने आपको, ठीक है। अब ये क्लासिफिकेशन क्यों किया, माइक्रो यूनिट और स्मॉल स्केल यूनिट और मीडियम साइज यूनिट और लार्ज इंडस्ट्री, बिकॉज गवर्नमेंट गिव्स मैनी इंसेंटिव्स और मैनी फैसिलिटीज टू स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, है ना। गवर्नमेंट गिव्स प्रोटेक्शन और मैनी इंसेंटिव्स और फैसिलिटीज टू स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, दैट्स व्हाई दीज इंडस्ट्रीज आर क्लासिफाइड इन डिफरेंट कैटेगरीज, ठीक है। तो इनको इसलिए क्लासिफाई किया कि जो गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं इनको गवर्नमेंट कुछ बेनिफिट देती है, दैट्स व्हाई दे आर कॉल्ड एज दे आर क्लासिफाइड एज माइक्रो यूनिट और स्मॉल स्केल यूनिट और मीडियम साइज। घर पे मम्मी जो है कौन से बच्चे की ज्यादा केयर करती है, सबसे छोटे बच्चे की कि सबसे बड़े बच्चे की? सही राम, सबसे छोटे बच्चे की। सेम कंडीशन इज हियर, जो माइक्रो यूनिट है वो सबसे छोटी यूनिट है, गवर्नमेंट उसको बहुत प्रोटेक्ट करती है जिससे वो सर्वाइव कर पाए मार्केट में, फिर स्मॉल स्केल यूनिट है, फिर मीडियम साइज, अब बड़ा बच्चा तो खुद अपनी केयर कर लेगा, तो लार्ज इंडस्ट्रीज को गवर्नमेंट उतना प्रोटेक्ट नहीं करती है। दे आर कैपेबल टू फाइट इन द कॉम्पिटिशन, दे हैव देयर ओन रिसोर्सेज, सो टू प्रोवाइड सम प्रोटेक्शन और सम फैसिलिटीज और प्रिविलेजेस टू द स्मॉल स्केल इंडस्ट्री, गवर्नमेंट हैज क्लासिफाइड दीज इंडस्ट्रीज इनटू दीज थ्री कैटेगरीज, माइक्रो यूनिट्स या 25 लाख तक का इन्वेस्टमेंट है, स्मॉल स्केल यूनिट 5 करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट है, और मीडियम साइज यूनिट जहाँ 10 करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट है वो मीडियम साइज यूनिट है। उससे ज्यादा का अगर इन्वेस्टमेंट होता है तो दैट विल बी कॉल्ड एज ए लार्ज स्केल इंडस्ट्री, दैट इज बियॉन्ड द परव्यू ऑफ दिस एमएसएमई एक्ट, वो इस एक्ट में नहीं आती है, ठीक है। व्हाट इज द रोल ऑफ स्मॉल बिजनेस इन रूरल इंडिया, है ना। तो स्मॉल बिजनेस का रोल क्या है रूरल इंडिया में, एक तो एम्प्लॉयमेंट है ना, क्रिएशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज। आपको पता है इंडिया इज द सेकेंड लार्जेस्ट पॉपुलेटेड कंट्री इन द वर्ल्ड, सबसे ज्यादा पॉपुलेशन हमारे यहाँ चाइना के बाद, सो अनएम्प्लॉयमेंट इज ए बिग प्रॉब्लम एंड इन रूरल एरियाज वी सी डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। सुना है क्या आपने वर्ड डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट, अदृश्य बेरोजगारी, सही राम? यस सर। हैव यू हर्ड दिस वर्ड? एक खेत है उस पर काम एक आदमी का, लेकिन पूरी फैमिली उस पर काम करती है, ऐसा लगता है कि सारे लोग काम कर रहे हैं, बट काम तो बेसिकली एक ही आदमी का था वहां, तो चार लोग रियल में अनएम्प्लॉयड है, बट ऐसा दिखता है कि पांचों के पांच लोग एम्प्लॉयड है, उसको बोलते हैं डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट, है ना। सो वी नीड अल्टरनेटिव एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज इन रूरल एरियाज, एग्रीकल्चर के अलावा और क्या एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज हमारे यहाँ हो सकते हैं, तो दीज स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज दे प्रोवाइड अल्टरनेटिव एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज, बिकॉज दीज आर लेबर इंसेंटिव इंडस्ट्री है, इनमें लेबर का काम ज्यादा होता है, हैंड मैनुअल वर्क ज्यादा होता है, मशीन का यूज कम होता है, सो दीज इंडस्ट्रीज क्रिएट ए लॉट ऑफ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज इन द रूरल एरियाज, दैट इज द मेन रोल ऑफ दीज स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, ठीक है। तो छोटी छोटी यूनिट बना दी कि डेयरी फार्मिंग कर लिया, कोई छोटी एग्रो इंडस्ट्री लगा दी, कुछ एग्रीकल्चर बेस्ड छोटी छोटी यूनिट बन गई, उनमें काम मिल जाता है, सो दे प्रोवाइड अल्टरनेटिव एम्प्लॉयमेंट टू द रूरल पीपल, ठीक है। दूसरा है इम्प्रूव्स इकोनॉमिक कंडीशन, डेफिनेटली व्हेन पीपल विल गेट एम्प्लॉयमेंट दे विल अर्न मोर मनी, देयर इनकम्स विल इंक्रीज, एंड विद द इंक्रीज इन देयर इनकम देयर इकोनॉमिक कंडीशन और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग विल इंक्रीज। तीसरा इसका सबसे बड़ा एडवांटेज है प्रोटेक्शन ऑफ आर्टिस्टिक एंड क्रिएटिव वर्क, है ना, जो हमारा ट्रेडिशंस है, ट्रेडिशनल आर्टिस्टिक वर्क है, क्रिएटिव वर्क है, रूरल एरियाज में होता है, दैट इज डाइंग बेसिकली, दे आर नॉट एबल टू कॉम्पीट विद द मॉडर्न इंडस्ट्री, सो बाई सेटिंग अप स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज
गवर्नमेंट इज प्रोवाइडिंग प्रोटेक्शन टू दीज आर्टिस्टिक एंड क्रिएटिव वर्क, है ना. सो मेनी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज आर बीइंग सेट अप इन द रूरल एरियाज वेयर ट्रेडिशनल आर्टिसंस मेक द ट्रेडिशनल आर्ट वर्क और सम प्रोडक्ट्स दे मेक यूजिंग द ट्रेडिशनल टेक्नोलॉजी दैट इज बीइंग प्रोटेक्टेड बाय द स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज. आपने सुना हमारे पास में चंदेरी की साड़ियां बड़ी फेमस है ना. चंदेरी साड़ी कोई बड़ा इंडस्ट्री नहीं है वहां पर. ऑल आर स्मॉल स्केल इंडस्ट्री सारी की सारी. कोई एक ट्रेडिशन है कि एक डिफरेंट यूनिक डिजाइन ऑफ साड़ी से दैट इज बीइंग मैन्युफैक्चर्ड एट चंदेरी. सुना है क्या आप लोगों ने? यस सर. अभी इस बात तो लगानी ही नहीं. तो गेल में जो दिवाली मेला लगता है उसमें वो हर साल चंदेरी के दो तीन लोग आते हैं साड़ी बेचने के लिए. साइड में एक दुकान लगाते हैं वहां पर चंदेरी साड़ी, है ना. सो दैट वर्क इज डन बाय हैंड्स मेनली. हाथ से काम होता है, छोटी छोटी मशीनें और हाथ से वो अपनी साड़ियां बनाते हैं. दैट इज फेमस थ्रू आउट द कंट्री. पूरी कंट्री में फेमस है वो. ऐसे ही आपने सुना होगा मैसूर सिल्क. मैसूर में सिल्क की साड़ियां बनती है वहां पर. तो छोटी छोटी इंडस्ट्री है वो सिल्क का काम करते हैं. दे मेक द सो दिस ट्रेडिशंस कुछ हमारा ट्रेडिशनल क्राफ्ट है तो दैट इज वेरी पॉपुलर इन फॉरेन कंट्रीज. सो दिस स्मॉल स्केल यूनिट्स आर मैन्युफैक्चरिंग दीज प्रोडक्ट्स विच आर वेरी ट्रेडिशनल एंड वेरी पॉपुलर इन फॉरेन कंट्रीज ऑल्सो. रूरल डेवलपमेंट तो होते ही इससे बिकॉज ऑफ इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट. गवर्नमेंट डेवलप्स ट्रांसपोर्टेशन और रोड्स, है ना, पावर फैसिलिटी, ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी, कम्युनिकेशन फैसिलिटी. दे आर सपोर्टिव फॉर इंडस्ट्री. सो गवर्नमेंट डेवलप दीज रूरल एरियाज वेयर देयर इज स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज आर सेट एंड मोबिलाइजेशन ऑफ लोकल रिसोर्सेज. ये एक सबसे बड़ा एडवांटेज इसका है कि बिकॉज ऑफ स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज इफ स्मॉल यूनिट्स आर सेट इन योर एरिया then people of that area will not go to the cities or towns in search of the employment. है ना, लोग वहां से जाएंगे नहीं. so burden on the cities will be reduced and people will get employment in their own area at their own home. so that migration of the people will be reduced. otherwise people from rural areas will go to the cities in search of the jobs. so that puts a lot of burden on the big cities. है ना, many crime or many types of crime or many other issues are being created because of this migration. So that is stopped because of the establishment of small scale units in the rural areas. And one more advantage is that we can make the best use of our local agricultural manufacturers. जो अभी agriculture bill जो आया government का जिसके लिए आप सुन रहे हैं ना, farmers का protest चला दिल्ली में. सही राम, सुना है क्या आपने न्यूज में? सुनते हैं farmers. तो वो क्यों प्रोटेस्ट कर रहे हैं? क्योंकि दे आर मेनी ऑफ देम आर नॉट अंडरस्टैंडिंग व्हाट इज देयर. सो इट्स अ गुड प्रोविजन. उसमें बहुत सारे ऑप्शंस दिए हैं गवर्नमेंट ने कि आप इंडस्ट्री लगा सकते हैं. जैसे सपोज करो राधौगढ़ में टमाटर बहुत होते हैं, तो टमाटर हो गया बहुत फसल ज्यादा हो गई, मार्केट में बिक नहीं रहा मंडी में, तो क्या करते हैं बहुत सस्ते रेट में बेचते हैं उसको. तो उससे बढ़िया हमने यहाँ पर एक सॉस बनाने की इंडस्ट्री लगा दी छोटी, है ना, समझ में आ रहा आपको. तो वो टमाटर से सॉस बना सकते हैं. तो टमाटर की तो लाइफ कम है लेकिन सॉस बना देंगे तो उसकी लाइफ बढ़ जाएगी. दैट कैन बी यूटिलाइज हियर. सो लोकल रिसोर्सेज कैन बी ना. तो जैसे कुंभराज में धनिया बहुत होता है, तो वहां पर कोई ये आपका प्लांट लगा दिया किसी ने मसाले बनाने का. सो दैट कैन बी डन इन द रूरल एरियाज. दैट विल मेक द बेस्ट यूज ऑफ लोकल प्रोडक्ट्स एज वेल एज इट विल क्रिएट एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज फॉर लोकल यूथ, डेवलप द एरिया, दे ऑल थिंग्स विल हैपन एंड अल्टरनेटिव एम्प्लॉयमेंट विल बी अवेलेबल. अभी तो खेती पे डिपेंड है वो लोग, और कोई काम नहीं है. छोटी छोटी इंडस्ट्री लग जाती है तो दे विल प्रोवाइड अल्टरनेटिव एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज फॉर द रूरल पीपल, है ना. दैट इज द रोल ऑफ दिस स्मॉल स्केल इंडस्ट्री. तो गांधी जी तो हमेशा कहते थे कि हमको छोटी इंडस्ट्री लगाना है ना, खादी एंड ग्राम उद्योग, छोटे छोटे मशीन लगाओ, छोटी छोटी इंडस्ट्री लगाओ, बिकॉज वी आर ए लेबर सरप्लस कंट्री. हमारे लेबर बहुत है, काम करने वाले लोग बहुत है, काम कम है हमारे पास. तो अगर मशीन लगा देते हैं बड़ी बड़ी तो उसमें क्या होता है, लेबर कम लगती है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज कम होती है उसमें. सो वी सेट अप स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, वी कैन गिव एम्प्लॉयमेंट टू द लार्ज नंबर ऑफ पॉपुलेशन. ओके सही राम. इसमें दो इंस्टीट्यूट हमारे सिलेबस में है, टू असिस्ट और टू हेल्प द स्मॉल स्केल इंडस्ट्री. बाकी तो बहुत सारे लेकिन सिलेबस में आपके दो ही हैं. उसमें से पहला है NSIC. NSIC का फुल फॉर्म है नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन, है ना. NSIC का मतलब है नेशनल स्मॉल इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन. दिस इज ए इंस्टीट्यूशन विच इज सेट अप बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया
टू हेल्प द स्मॉल स्केल यूनिट्स, ठीक है। तो कैसे हेल्प करता है वो हम पढ़ेंगे। ये पूरा फैक्चुअल है, इसमें कुछ भी कंसेप्ट नहीं है। दिस वॉज सेटअप इन 1955, है ना, विद ए व्यू टू प्रमोटिंग एंड फोस्टरिंग द ग्रोथ ऑफ स्मॉल स्केल इंडस्ट्री। तो इसको बनाया इसलिए ताकि टू हेल्प इन डेवलपमेंट ऑफ स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज। इट वॉज सेटअप इन 1955, है ना। इसका मेन फोकस क्या है, क्या काम करता है? पहला है सप्लाई इंडिजीनस एंड इम्पोर्टेड मशीनरी। जो छोटी छोटी इंडस्ट्री है उनको जो मशीन की जरूरत होती है वो सप्लाई करता है ऑन ए इजी इंस्टॉलमेंट बेसिस। तो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज कैन गेट मशीन एंड इक्विपमेंट, देसी हो सकती हैं और फॉरेन मशीन भी हो सकती हैं, इम्पोर्टेड भी हो सकती हैं। दे आर सप्लाइड बाई NSIC टू स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज और उसका पेमेंट ये बाद में इंस्टॉलमेंट में कर सकते हैं, ठीक है। सप्लाई ऑफ रॉ मटेरियल, इन छोटी छोटी इंडस्ट्री को रॉ मटेरियल सप्लाई करते हैं। अगर हमारी कंट्री में है तो हमारी कंट्री से सप्लाई करते हैं और नहीं तो बाहर से इम्पोर्ट करके रॉ मटेरियल देते हैं। एक्सपोर्ट ऑफ प्रोडक्ट्स ऑफ दीज स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, ये जो छोटी छोटी इंडस्ट्री प्रोडक्ट बनाती हैं उनको एक्सपोर्ट करने में हेल्प करते हैं। एडवाइस और मेंटरिंग सर्विसेज देते हैं, अगर उनको कोई कुछ प्रॉब्लम्स है सो दे गिव एडवाइस। उनके पास एक्सपर्ट कमेटी, एक्सपर्ट टीम है, दे एडवाइज द स्मॉल स्केल इंडस्ट्री, है ना। टेक्निकल असिस्टेंस देते हैं लोग, टेक्निकल असिस्टेंस, कोई टेक्नोलॉजी चाहिए उनको, कोई हेल्प चाहिए टेक्निकल, दैट इज प्रोवाइडेड। एंड इसने सब टेक्नोलॉजी सॉफ्टवेयर पार्क, आपका NCERT बुक है क्या साईराम? BS की NCERT बुक है क्या? यस सर। ठीक है, तो अभी तो छोड़ रहा हूँ मैं इसको, अभी क्लास में उसी में से पढ़ाएंगे, इसमें पूरा दिया है तो इसमें कोई चीज नहीं है, ऐसा कैसे पढ़ना है हमको, है ना। तो NSIC और DIC दो ही पढ़ना है, उसमें से नेशनल स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज कॉर्पोरेशन और डिस्ट्रिक्ट इंडस्ट्री सेंटर, ये दो हमारे सिलेबस में दो पढ़ेंगे हम, NCERT बुक से पढ़ेंगे लेकिन इसको। तो अभी क्लास में हमारा ये एक क्लास में और उसके बाद ही खत्म हो जाएगा, तब तक मैं नया अमाउंट ले लूंगा आपको जो चेंज कराना है। बस एक ही चीज बदलेगी, जो आपको अभी लिखाया है कि 25 लाख तक का, 5 करोड़ तक का, 10 करोड़ तक का, इस लिमिट को गवर्नमेंट ने भी चेंज किया है, तो उतना चेंज हम कर लेंगे इसमें, बाकी तो सब यही रहेगा, ठीक है। सो MSME एक्ट है, फुल फॉर्म माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज डेवलपमेंट एक्ट, ठीक है, 2006 में बनाया, और उसमें एक क्लासिफिकेशन किया इंडस्ट्री का, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री एंड सर्विस इंडस्ट्री। फिर मैन्युफैक्चरिंग में भी तीन कैटेगरी, माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम, सर्विस में भी तीन इंडस्ट्री, माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम। इन्वेस्टमेंट लिमिट अलग अलग है, मैन्युफैक्चरिंग में 25 लाख, 5 करोड़ और 10 करोड़ है, उसमें 10 लाख, 2 करोड़ और 5 करोड़ है, क्योंकि सर्विस इंडस्ट्री में मशीन और इक्विपमेंट की जरूरत कम होती है, इसलिए वहां का क्लासिफिकेशन अलग है, ठीक है। तो दिस इज द, बस वही लास्ट टॉपिक बचा है चैप्टर का, NSIC और DIC पढ़ना है हमको, दैट वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट क्लास, ठीक है। अब आपको कुछ पूछना तो पूछ सकते हैं हम। स्योटर, हाँ जी बोलिए। यू वांट सर? हाँ जी बोलिए सर। हाँ जी बोलिए सर। ये एक्सटर्नल ट्रेड कौन सा सेक्टर है? क्या चीज? एक्सटर्नल ट्रेड। एक्सटर्नल ट्रेड इसमें टॉपिक नहीं रखा सर। एक्सटर्नल ट्रेड का आपको सिलेबस बताया था, आप देखे उस क्लास में सिलेबस बताया था, कितना सिलेबस बचा हमारे? वो क्या आपके पास अभी है? यस सर है है। देखो उसमें दो चैप्टर है एक्सटर्नल ट्रेड के, फर्स्ट एंड सेकंड दो है ना उसमें, देखो निकालो बुक, एक मिनट सर। इंटरनल इंटरनेशनल ट्रेड पार्ट 1 पार्ट 2 दो पार्ट है उसमें, देखो बुक में। हां सर है, ठीक है। तो पार्ट 2 तो पूरा हट गया सिलेबस में नहीं इस बार हमारे। यस सर। अब पार्ट 1 में पढ़ो, टॉपिक पढ़ो पहला क्या है सर, एक मिनट। हाँ सर है। हाँ क्या है पार्ट 1 में पहला टॉपिक? मीनिंग है, हाँ सर है। पढ़ो पढ़ो अगला टॉपिक पढ़ो, क्या हेडिंग क्या अगला?
सर आप बता दो। मेरे पास बुक नहीं ना एनसीईआरटी की, नहीं बताइए तो मैं तो बुक लेके नहीं आया एनसीईआरटी वाली, इसलिए। और किसके पास बुक है एनसीईआरटी की? देखो सर इंट्रोडक्शन, हाँ ठीक है, और मीनिंग ऑफ इंटरनेशनल, हाँ ये सिलेबस में अपने पढ़ाए वाला, ठीक है। उसके बाद रीजन फॉर इंटरनेशनल बिजनेस, ये भी पढ़ाया था आपको, एवरी कंट्री कैन नॉट प्रोड्यूस एवरीथिंग है ना, और वो पढ़ाया था आपको, ठीक है। उसके बाद बिजनेस वर्सेस डोमेस्टिक बिजनेस, हाँ डिफरेंस बिटवीन डोमेस्टिक, ये भी पढ़ाया था हम लोगों ने, ठीक है। उसके बाद स्कोप ऑफ इंटरनेशनल बिजनेस, ये नहीं है सिलेबस में, बताया था वो चार पांच फॉर्म दिए उसमें एक्सपोर्ट, यहां से पूरा नहीं है। हां नहीं, उसके बाद वो है, उसके बाद तो वो है बेनिफिट्स है अभी, इसके बाद वो नहीं है, लेकिन बेनिफिट हमारे सिलेबस में है। और उसके बाद बेनिफिट्स के बाद का नहीं है कुछ, मोड्स ऑफ हां वो सब नहीं है, ये सब नहीं है सिलेबस में, बेनिफिट्स के बाद का जो है वो सब हट गया है, वो सिलेबस में नहीं है। क्लियर हो गया क्या आपको प्रकार? यस सर थैंक यू। ठीक है, तो बेनिफिट की बात का नहीं है, और सेकंड चैप्टर पूरे हट गया सिलेबस में नहीं इस साल, तो उतना ही आएगा आपको। ओके सर ठीक है, ओके एनीवन एल्स, और किसी को डाउट है कोई? कुछ पूछना और किसी को? कोई डाउट नहीं है, सबको क्लियर है, ओके दैट्स ऑल, एंड लेट अस हैव शांति पाठ ध्यान कर ली। ओम शांति शांति शांति, सैरम सैरम सर सैरम सैरम। सही राम सर, सही राम, सही राम।